हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अमन और आप सभी का स्वागत है एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं आदर्श यूसी के ओमेगल वीडियोस पे रिएक्ट। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज्यादा फनी होने वाली है। तो लेट्स स्टार्ट। मुझको हुई ना खबर, चोरी चोरी छुप छुप कर। क्या नजारा है। अच्छा समीर। Hi. Hi, Oh, wow. Where are you from? Jersey. Oh, so what are you doing on Omegle? We're looking for a boyfriend. हे भगवान तेरी लीला अपरंपार है। Oh, I think your search is over now. I love you. Love you too. मजा आया। गाइस, अगर रेटिंग की बात करें 1 आउट ऑफ 10 तो मेरे ख्याल से इसको 10 आउट ऑफ 10 ही मिलना चाहिए क्योंकि ये बहुत ज्यादा अमेजिंग और फनी वीडियो थी। आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो आओ चलते हैं दूसरी वीडियो पे। ये वाली तो बहुत ज्यादा अच्छी थी। Smile, smile, please. Yeah. ये तो कर ले पहले कलवे। Look. Oh my God, this. You look so beautiful, man. Oh my God. Look, bro. Same. You give same. Bro, I'm loving you. Mwah. this is the funniest shit I've seen. Oh. अच्छा खासा उस लड़की की बेइज्जती हो रही थी तो इस कलवे को अपना मुंह जो बीच में घुसाना था, अपनी बेइज्जती करवानी थी, उसमें क्या ही कर सकते हैं। और इस वीडियो के बनते हैं 10 आउट ऑफ 8 रेटिंग देते हैं। आप लोगों का क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना अगर वीडियो पसंद आई हो तो। तब तक के लिए जय हिंद, टाटा, बाय बाय। इट्स मी अमन साइनिंग ऑफ।